हेलो, मेरा नाम सुनीता कुमारी। मैंने अभी एक्सरसाइज का फिजिकल अभी क्लियर हुआ है मेरा। मैं यहाँ पटना गांधी मैदान में गुरुजी के यहाँ ट्रेनिंग करती थी। गुरुजी ने बहुत अच्छा हम लोग को ट्रेनिंग दी और हम लोग सब जितने दोस्त हम लोग सब ने क्वालिफाई किया। नीलेश कुमारी समस्तीपुर जिला से। मैंने गांधी मैदान में गुरुजी फिजिकल ट्रेनिंग सेंटर में ट्रेनिंग लिया। गुरुजी के अंदर गुरुजी ने बहुत कम समय में मेरा सब कुछ क्लियर करवा दिया और आज मेरा फिजिकल का टेस्ट था, मैंने सब कुछ क्वालिफाई किया। कुमारी है, मैं मुंगेर जिला की हूँ। मैं यहाँ गांधी मैदान आपसे नाम बोले। कुमारी, मुंगेर जिला। और मैं यहाँ गांधी मैदान में गुरुजी के यहाँ फिजिकल करने आई थी। मैं तो मात्र पानी उनी के वजह से बहुत दिक्कत भी हो गया था। मात्र 10-15 दिन की सर बहुत अच्छा कराते थे, बहुत अच्छा सब अभी हम लोग क्वालिफाई कर गए। नमस्कार, मैं सत्येंद्र कुमार। मेरी वाइफ यहाँ दरोगा का फिजिकल पास की है, एक्साइज दरोगा का। और ट्रेनर साहब हैं, गुरुजी नाम है इनका, और इसी नाम से फेमस है पूरे पटना में। हमको लगता है बिहार से बहुत दूर दूर से या दूसरे स्टेट से भी लोग आते हैं इनके पास। हालांकि मुझे ये बात पता नहीं था, जो ये इस तरह के ट्रेनर हैं गांधी मैदान में ट्रेनिंग देते हैं। हम पिछले दरोगा में भी मेरी वाइफ जो है क्वालिफाई की थी, लेकिन फिजिकल में नहीं निकली थी क्योंकि उनके पास कोई ट्रेनर नहीं था उस समय, और लॉन्ग जंप में फंस गई थी। कुछ कॉन्सेप्ट होता है जो कि किसी को समझ नहीं आता है, और मेरी वाइफ का यही एक इशू था कि कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं था और लॉन्ग जंप नहीं होता था, हाई जंप नहीं होता था। किसी तरह से की लेकिन अनसक्सेस रही। लेकिन इस बार अचानक से हम लोग तो वैसे एक्टिव थे, गांधी मैदान में जाते थे, गुरुजी को देखे थे, बड़ी पंक्चुअल थे वहाँ पे। ये सब देख करके एक गार्जियन के तौर पे हमको बड़ी सूटेबल लगा इनका इंस्टीट्यूशन, और इनमें हम एडमिशन करवा दिए वाइफ को। और एवरी डे हम यहाँ पे आते थे साथ में दौड़ने के लिए। हम अपना भी फिजिकल थोड़ा ठीक कर लिए साथ में दौड़ के। बड़ी हेल्प किए। ऐसा लगा कि मतलब बचपन में हम लोग पढ़ते थे तो गुरुजी पे बड़ी खेत होता था। आज के ज़माने में वैसा कुछ नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पे बड़ी अच्छा लगा मुझे यहाँ पे कि ऐसे ट्रेनिंग मिला और बहुत हेल्प भी मिला, मोटिवेशन मिला। ये बहुत बड़ी बात है, किसी स्टूडेंट को इतना चीज़ मिलता है एक जगह से। इस उम्र में कोई इतना अच्छा टीचर नहीं रहता है कि आपको मोरल सपोर्ट करे। बहुत तरह की बात भी, और भी कई सारी बात जो बैठ के लोग बात करता है आपस में, उसमें भी ऐसे बात बोलते हैं सर कि आपको जीवन शैली में भी कुछ सुधार आएगा। तो हर तरह से हमारे लिए ये गोल्डन गुरुजी साबित हुए। बहुत बहुत धन्यवाद गुरुजी को। जयमाला कुमारी हूँ और मैं मोतिहारी डिस्ट्रिक्ट से हूँ। अभी मैं गद्दनी बाग फिजिकल ट्रेनिंग से फिजिकल का टेस्ट देने आई थी, क्वालिफाई कर गई हूँ। सब कुछ होगा, डॉक्यूमेंट वगैरह। गुरुजी फिजिकल ट्रेनिंग सेंटर से ही ट्रेनिंग की थी 20 दिन की, 17 से। गांधी मैदान गुरुजी फिजिकल ट्रेनिंग सेंटर। इन साथियों, आपने अभी देखा बहुत सारे गार्जियन यहाँ पे भी अभी उपस्थित है। आज लड़कियों का दौर था। आपने एक देखा कि बिहार में एक सीमित सीट है, 144 से 146, कितना सीट है? 126 126 ही सीट है। उसमें एक निर्धारित सीट में उतने बच्चे यहाँ पर तैयारी करने आए, बॉयज़ एंड गर्ल्स। बहुत सारे अभी भी लड़कियाँ, अभी धीरे धीरे आप शाम का अभी टाइम लगभग 4:45 के करीब हो रहा है, 4:45 के करीब है। अभी भी लड़कियाँ, बहुत सारे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते रहा है, अभी धीरे धीरे निकलेगा। आप अभी देख रहे हैं, आप लोगों के आशीर्वाद और आप लोगों के प्यार से आज ये संस्था आज जितना रिजल्ट दिया, बच्चा जानता है। जो बच्चे फिजिकल भी देते हैं वो भी पता है। या जो गार्जियन आते हैं जिनके साथ बच्चे तैयारी करने हमारे पास आते हैं, यहाँ का जो डिसिप्लिन है वो बहुत मायने रखता है। जो यहाँ का मेहनत है, जो यहाँ का रूल रेगुलेशन है, वो बहुत मायने रखता है। उसी के बदौलत ये रिजल्ट होता है। तो आप लोग अपने इस छोटे भाई पर ऐसे ही प्यार और आशीर्वाद बनाए रखिए, और एक भरोसा रखिए कि जो ये संस्था है वहाँ जाने के बाद रिजल्ट होगा ही होगा। मैं 100% अपने ओर से पूरा कोशिश करूँगा कि 100% के बाद भी यदि कुछ होता है तो दे सकें, लेकिन 100% नहीं भी होगा तो 99.99% देने का कोशिश करता हूँ हमेशा साथियों। तो आप लोग अपने छोटे भाई पर ऐसे ही प्यार और आशीर्वाद बनाए रखें, ताकि मैं और ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करूँ और बच्चों के बीच और ज़्यादा से ज़्यादा रिजल्ट दूँ। जय हिंद, जय भारत।